सर आने वाले लोकसभा इलेक्शन की तैयारी शिवसेना में युवा सेना की कैसे चल रही है युवा सेना का पूरा फोकस आदित्य साहब के मार्गदर्शन और वरुण जी के मार्गदर्शन के पे सब 18 प्लस 18 से 35 फाइव ईयर के जो यंग यंग यूथ है उनके पास कैसा हम अप्रोच कर सकते हैं कॉलेज में या जो प्राइवेट क्लासेस है आईटी क्लासेस है यहाँ पे या अलग अलग गली नुक्कड़ पे जिधर यहाँ पे यूथ यु, कट्टे पे बैठते हैं वहाँ पे जाके हमारा कैंडिडेट कौन है हमारा कैंडिडेट क्या करता है हमारी निशानी ए टाइम पे चेंज हुई है हमारी नई निशानी क्या है वो हम हर युवाओं को जाके समझा रहे हैं और हमारा क्या काम है और क्या नहीं है वो उनको बता रहे हैं सर आप अनिल देसाई सर के नेतृत्व को कैसे देखते हैं अनिल देसाई साहब देखो आपको बताता हूँ पहले तो दो टाइम वो खासदार की रह चुके हैं बारह साल से वो खासदार है राज्यसभा में अभी लोकसभा का जाने का उनका निश्चय हम लोगों ने कंफर्म किया हुआ है लोकाधिकार समिति के माध्यम से उन्होंने बहुत सारे स्टूडेंट को युवा वर्ग को जॉब पे देने लगाने की संधि की है अगर लोकसभा से वो चुन के जाते है, तो आ यौ आ यौ हैं तो आईटी सेक्टर रहें दो या प्राइवेट रहें दो या निम्न शासकीय और शासकीय रह यहाँ पे उनके माध्यम से और बहुत सारी भर्तियाँ हो सकती है और युवती को रोजगार मिल सकता है सर जसं की बीजेपीची जी घोषणा आहे अबकी बात चारसो पार तुम्हाला काय वाटते अब की बाद पार होणार तुम्ही उद्धव साहेबांच्या भाषणामध्ये एक ऐकलं असेल की नाही माहीत नाही अबकी बार चारसो बार नाही अब्की भारतीय जनता पार्टी तडीपाड होणार आहे कारण लोकांना संपूर्ण देशात कळून चुकलेलं आहे की हे जी पहिले जन भारतीय जनता पार्टी होती ती आता भारतीय जनता पार्टी राहिलेली नाही जुमला पार्टी झालेली आहे कारण त्यांनी जे दोन हजार चौदामध्ये इलेक्शनमध्ये जे जे नारेट दिलेले पंधरा लाख सर्वांच्या खात्यामध्ये येतील वर्षाला दोन लाख रोजगार देतील युवकांना त्याच्यानंतर पेट्रोल डिझेल आणि गॅसचे घरगुती घ्यासचे भाव कमी होतील पण तुम्हीच मला सांगा कुठलं तरी एक तरी त्या लोकांनी पूर्ण केलेलं आहे का तर मग त्यांचे आपकी बार चर्चे होणारच नाही आपकी बार भाजपात तडीपाड होणार आहे सर जसे की छापे सायन कोलीवाडा वडाला चेंबूर ह्या पे युवा ड्रग्स की कंझ्युम ज्यादा आहे सो इसको लिया हमारी राय मतलब अभी जो हमारे पहले उम्मीदवार थे दो टाइम के खासदार बने हुए थे उन्होंने आज तक युवक के बारे में जो अभी आपने चीज़ बताई वो हमको भी दिखने में आ रही है हम लोग ने बहुत बार उनको कहा था कि यंग पीढ़ी ड्रग्स गांजा चरस इस लाइन में बहुत जा रही है तो आप लोकसभा में ये मुद्दा मांड के यहाँ पे कुछ कर सकते क्या वो दिख ले उन्होंने किया नहीं मगर हमको भरोसा है कि अनिल देसाई साहब लोकसभा में जाने के बाद ये चीज़ पे युवा का युवा उस दौर पे वो जा रहे वो दौर पे जाने का और नहीं जाने का और कैसा क्या कटिबंधन कर सकते वो हम अनिल देसाई साहब के माध्यम से हंड्रेड परसेंट करेंगे सर आने वाले बीस तारीख को जो बीस मई को जो इलेक्शन होने वाला है उसमें आपका संदेश क्या रहेगा जनता को जब वोट देने जाएंगे मैं जनता को एक ही बोलूंगा ये टाइम पे उम्मीदवार पार्टी ये बिना देखे इसके आगे का सोच के हा, हा, सब जन ये सोचना मानते कि भारत बचाना है अगर वापस इनको सत्ते में हम लोग ने बिठाया आप सब लोग ने बिठाया तो जो अभी हुक्मशाही चल रही है वो हुकुमशाही और ही ज्यादा चलेगी आप देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री रहने दो या लो, कोई भी नेता रहने दो उनको छोटे से छोटे मुद्दे भी लोग अंदर डाल रहे हैं तो आप ही सब मैं सब युवाओं को एक कहूँगा कि आपका भविष्य किसके हाथ में देना है अच्छा काम करने वाले के हाथ में देना है क्या हुकुमशाही के हाथ में देना है वो आप सब सोचना है और मैं यही मा, आपके माध्यम से मैं सब युवाओं को भी कहूंगा और सभी नागरिकों को कहूंगा कि ये टाइम पे भारत बचाने के लिए आपका वोट आना चाहिए जय महाराष्ट्र माझं नाव अजय सूर्यकांत भंडोळे मी युवासेना विस्तारक भारतीय विद्यार्थी सेना सचिव येत्या वीस तारखेला महाराष्ट्रात संपूर्ण शेवटच्या टप्प्यामध्ये इलेक्शन होत आहे आणि आपली निशानी आहे मशाल आजच्या तारखेला आपण बघितलं असेल संपूर्ण महाराष्ट्रात उद्धव बाळासाहेब ठाकरे आणि आदित्यसाहेब ठाकरे यांची ज्या रॅली होत आहेत प्रचार फेरीच्या मिटिंग्या होत आहेत आपण सर्वांनी बघितलं असेल किती उत्सुक प्रतिसाद लोकांचा मिळत आहे आणि संपूर्ण देशाला आणि महाराष्ट्राला एक निरोप मी की आपण सर्वांना भारत वाचवायचा आहे संविधान वाचवायचं आहे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी जे गोरगरिबांसाठी दलितांसाठी युवकांसाठी महिलांसाठी जे बनवलेले आहे ते संविधान वाचवायचं असेल तर आपलं एक महत्त्वाचं मतदान वीस तारखेला मशालीला द्या आणि संविधान वाचवण्यासाठी पुढे आपलं पाऊल टाका